أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. اے لوگو، ہم نے تم کو ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا اور ہم نے تمہارے ذاتیں اور قبیلے صرف تعارف کے لیے بنائے ہیں، بے شک اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ معزز عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ تقوی والا ہے، پرہیز کرنے والا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ جاننے والے ہیں، خبر رکھنے والے ہیں. سورہ حجرات کی آیت نمبر 13 ہے، اور اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے معاشرتی حوالے سے ہمیں ایک بڑا اصول دیا ہے کہ ہم صرف ذات کی وجہ سے، برادری کی وجہ سے، ایک خاندان کی وجہ سے اپنے آپ کو دوسروں سے برتر نہ سمجھیں، بڑا نہ سمجھیں، تکبر نہ کریں کہ میں فلاں برادری سے ہوں اور میری برادری اچھی ہے، میں فلاں برادری سے ہوں میری برادری اچھی ہے. اسی کے اندر ساری چیزیں دوسری بھی آ جاتی ہیں کہ میں فلاں قبیلے سے ہوں، میری پارٹی فلاں ہے، سیاسی ہو، مذہبی ہو، مسلک ہو، کوئی بھی ہو، مسلک کے اعتبار سے، سیاسی پارٹی کے اعتبار سے آپ اچھے نہیں ہو سکتے صرف اس لیبل کی وجہ سے کہ جی ٹھیک ہے میں کیونکہ دیوبندی ہوں، وہابی ہوں، اہل حدیث ہوں، بریلوی ہوں، شیعہ ہوں، اس وجہ سے کوئی برتری حاصل نہیں. برتری صرف اس وجہ سے ہے کہ آپ کتنے اچھے ہیں، آپ نے اسلامی تعلیمات پر کتنا عمل کیا ہے. تو بنیاد یہ ہے، اسی پر ہمیں ہونا چاہیے. ان آیات کا شان نزول بھی ہے، اور شان نزول یہ ہے کہ فتح مکہ کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کعبہ کی چھت پر جا کر اذان دینے کو حکم دیا. تو اس وقت قریش مکہ غلام، حضرت بلال غلام تھے اور غلام بھی کالے رنگ کے تھے. یہ بہت زیادہ ان میں تھا کہ یہ غلام کو کوئی عزت والی چیز، کوئی عزت والا مرتبہ دینا یہ ان کے لیے قابل برداشت نہیں تھا. تو وہ آپس میں پھر باتیں کر رہے تھے کہ اللہ، ان میں سے ایک نے کہہ دیا کہ اللہ کا شکر ہے میرے والد پہلے ہی فوت ہو گئے، ان کو یہ روزے بد دیکھنا نصیب نہیں ہوا. یعنی یہ اتنی بری بری حرکت ان کے نزدیک یہ تھی. حارث بن ہشام ایک آدمی، وہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ اس کالے کوے کے سوا کوئی آدمی نہیں ملا جو مسجد حرام میں اذان دے. ابو سفیان جو بعد میں مسلمان ہوئے، انہوں نے کہا میں کچھ نہیں کہتا، مجھے خطرہ ہے کہ میں کہوں گا تو آسمانوں سے ان کو خبر پہنچ جائے گی. جبریل امین آئے، خبر پہنچ گئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس تمام گفتگو کو بتایا گیا کہ یہ ایسے کہہ رہے ہیں. آپ نے بلایا اور ان کو کہا کہ تم ایسا ایسا کہہ رہے تھے، انہوں نے اس کا اقرار کر لیا. تو یہ ہے اصل چیز کہ ہمارے لیے اصل تقویٰ ہے، پرہیزگاری ہے، اللہ کے حکموں کو کتنا ہم مانتے ہیں. کیونکہ میں دیوبندی ہوں اس لیے میں ہی جنت میں جاؤں گا، میں بریلوی ہوں اس لیے میں ہی عاشق رسول ہوں، میں اہل حدیث ہوں اس وجہ سے باقی کوئی بھی قرآن و حدیث پہ عمل نہیں کرتا، ایسی کوئی بھی بات، ایسی کوئی بھی بات کہنا وہ درست نہیں ہے. آپ سب پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ کو اس بات کا خاص طور پر خیال رکھنا چاہیے. اختلاف ہو جاتا ہے انسانوں میں جہاں بھی اکٹھے رہتے ہیں، اس حوالے سے انشاءاللہ ہم بات بھی کریں گے. لیکن اختلاف، وہ اختلاف جو ہے مخالفت نہیں بننی چاہیے. اختلاف کا مطلب صرف اتنا ہوتا ہے کہ میری رائے مختلف ہے، آپ کی رائے اور ہے، میں ایک بات درست سمجھتا ہوں، آپ دوسری بات درست سمجھ رہے ہیں، لیکن کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ جو میں سمجھ رہا ہوں وہی حق ہے، اس کے علاوہ باقی سارے باطل، سارے کافر؟ ایسی کوئی بات نہیں ہوتی. لہذا اس چیز کا خیال رکھنا. ہم معاشرتی طور پر بھی بہت زیادہ بٹے ہوئے ہیں، تقسیم ہے، میں سندھی ہوں، پنجابی ہوں، بلوچی ہوں، اس اعتبار سے بھی ہے، سیاسی اعتبار سے بھی ہم بہت زیادہ تشدد کا شکار رہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے یہ نون لیگ والے ہر کام غلط ہے، یہ پی ٹی آئی والے یہ ہر کام غلط ہے، پی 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 والے یہ ہر وقت ایسی باتیں کرتے ہیں. تو ہم اپنا تعلق جس پارٹی سے رکھنے ہیں، اپنی اپنی چوائس ہونا چاہیے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہو سکتا ہے، لیکن اس کو اس حد تک لے جانا پارٹی معیار نہیں ہے، مسلک معیار نہیں ہے.
मेयार है कि सही बात क्या है, वो मेयार। अगर सही बात मेरी मुखालफ पार्टी का बंदा कर रहा है, मेरे अलावा किसी और बरादरी का बंदा कर रहा है, मेरे अलावा किसी और सूबे का बंदा कर रहा है, तो ऐसी सूरत में हमें उसे ही सही कहना चाहिए और हमें उसको गलत नहीं हम कह सकते। चुनाचे इस एतबार से इस आयत में हमें सिखाया गया कि आपको किस अंदाज से, आपको कोई फख्र की चीज़ नहीं है कि मैं राजपूत हूँ, मैं जट हूँ, मैं बट हूँ, आरई हूँ, मैर हूँ, जितनी भी चीज़ें, ये फख्र की चीज़ें नहीं हैं। फख्र की चीज़ क्या है? आप कितने नेक हैं, आप कितने अल्लाह के हुक्म को मानने वाले हैं, ये फख्र की चीज़ है। अगरचे तकब्बुर नहीं होना चाहिए, लेकिन फख्र की चीज़ ये बन सकती है, और कोई चीज़ नहीं बन सकती। इस आयत में शुऊब और कबाइल दोनों का माना सेम भी आता है, लेकिन दोनों को थोड़ा फर्क भी किया, जैसे यहाँ आपके सामने है। शुऊब बहुत बड़ी जमात को कहते हैं और फिर कबाइल उसके आगे खानदान होते हैं। मैं मिसाल दे देता हूँ, ये सारी बरादरियों में ऐसे ही है। मसलन जब आप राजपूत फैमिली को देखेंगे तो राजपूत में राणे हैं, चौधरी हैं, मिन्हास हैं, चौहान हैं, 101 उनमें आगे फिर मुख्तलिफ नामों से चलते हैं, तो हैं सारे राजपूत। तो राजपूत लफज जो है ये हो जाएगा शोब, बड़ी जमात, और उसके आगे फिर कबीले, खानदान मुख्तलिफ। अच्छा, ये मिन्हास हैं, ये चौहान हैं, ये भट्टी हैं, ये राणे हैं, ये राव हैं, ये सुलहरिए हैं, बहुत सारी किस्म। इसी तरह खरल, जट बरादरी के अंदर कोई खरल है, कोई सिंधु है, इस तरह से मुख्तलिफ चीज़ें हैं। तो ये उस एतबार से इसको बयान किया गया। अगली आयत में कालतिल आराबु आमन्ना कुल्लम तुमिन वलाकिन कुल वसलमना। देहाती कहते हैं, आराब देहातियों को कहते हैं जो गांव में रहने वाले हैं। देहाती कहते हैं कि हम ईमान ले आए, आप फरमा दीजिए कि तुम ईमान नहीं लाए, लेकिन तुम कहो कि हम फरमा बरदार हो गए, असलमना। अभी तक लम्मा यदखुल ईमान, अभी तक ईमान तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं, और अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करोगे तो तुम्हारे अमाल में से कुछ भी कमी नहीं की जाएगी, जाया नहीं होंगे, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाले रहम करने वाले हैं। इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही, बेशक मोमिन तो वो लोग हैं जो ईमान लाए अल्लाह पर और उसके रसूल पर, फिर उन्होंने उसमें कोई शक नहीं किया। वजाहदू बिअमवालिहिम वअन्फुसिहिम फी सबीलिल्लाह, और वो जिहाद करते हैं अपने मालों के साथ, अपनी जानों के साथ अल्लाह के रास्ते में, यही लोग सच्चे हैं। आप फरमा दीजिए, क्या तुम अल्लाह को अपना दीनदारी बताते हो कि हम ईमान ले आए हैं, हम दीनदार लोग हैं, हम दीन पर अमल करने वाले लोग हैं? अल्लाह तो जानते हैं जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है, अल्लाह ताला हर चीज़ को जानने वाले। यमुन्नून अलैका अन अस्लमु, आप पर वो एहसान जतलाते हैं कि वो मुसलमान हो, आप कह दीजिए एहसान ना जतलाओ मुझ पर अपने इस्लाम लाने का, बल्कि अल्लाह ने तुम्हें तुम पर एहसान किया कि तुम्हें ईमान की हिदायत की, अगर वाकया तुम ईमान लाने में सच्चे हो। बेशक अल्लाह ताला जानते हैं आसमानों और ज़मीनों के गैब को, पोशीदा राजों को, बेशक अल्लाह ताला बसीर बिमा तअमलून, देखता है जो कुछ तुम करते हो। इन आयात का भी शान नज़ूल है, और शान नज़ूल ये है कि बनी असद एक कबीला है, वो उनके इलाके में काहत पड़ा, ऐसी सूरत में वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए, और आखिरी का उनका ख्याल ये था, जब काहत आया, खाना पीना मुश्किल हो गया, तो उनका ख्याल ये था कि मुसलमान ऐसी कौम है जो उनके यहाँ मुसलमान हो जाता है तो उसका ख्याल रखते हैं, मदद करते हैं, हेल्प होती है, सदका ज़कात भी चलता है, वैसे भी अपने हिस्सों में अपने उसमें शामिल कर लेते हैं, तो ऐसी सूरत में हमें उनके साथ शामिल हो जाना चाहिए, ठीक है। लेकिन क्योंकि मकसद सिर्फ इतना ही था, ईमान अभी लाए नहीं थे, मदीने के अंदर आए, तो उन्होंने दो चीज़ें की। एक चीज़ तो ये सफाई का ख्याल नहीं रखा, मदीने की गलियों में जो चीज़ जहाँ उनका दिल करता फेंक देते थे, सेम हालत आजकल हमारी भी है। खैर, उन्होंने ये सफाई का ख्याल नहीं रखा। दूसरी, उनके पास जो चीज़ें थी बची खुची, हर उस वक्त सूरत हाल यही होती, हर कबीले के पास, हर सब लोगों के पास अपना अपना
कोई सामान होता था वो उसको बेचते थे, अपनी जरूरत की चीजें ले लेते थे। तो इनके पास जो चीजें थी वो जो बाजार में आम रेट चलता था उससे बहुत ज्यादा इन्होंने महंगी कर दी। एक काम और ये किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुख्तलिफ मौकों पर हीले बहाने से बातें भी सुनाते थे, ऐसे एतबार से कि देखो हम मुसलमान हुए हैं। आज तक जो मुसलमान हुए लोग वो दो वजह से हुए, या तो आपने तबलीग के लिए किसी को भेजा था, या फिर आपने जिहाद के लिए भेजा था और वहां के लोग मुसलमान हो गए। हम पहले लोग हैं, इतने अच्छे लोग हैं कि आपने ना तो तबलीग करने के लिए हमारी तरफ किसी को अभी भेजा था, ना ही जिहाद के लिए भेजा था, लेकिन हम फिर भी मुसलमान हो गए। मतलब उसका ये था कि आपको हम पर थोड़ा ज्यादा एहसान करना चाहिए, हमारा ख्याल ज्यादा रखना चाहिए, हमारा प्रोटोकॉल दूसरों से ज्यादा होना चाहिए। तो ऐसी बातें करते थे, इस पर अल्लाह ताला ने उनको रोका कि भाई दिल से तो अभी तक तुम इस्लाम लाए नहीं हो, ज्यादा से ज्यादा तुम ये कह सकते हो कि हम मुसलमान हुए हैं। यहाँ कुल्लम तुमिनु वलाकिन कुलु अस्लमना, ये जो अल्फाज हैं इनको थोड़ा सा भी समझने की जरूरत है। तुम ईमान नहीं लाए, दिल में अभी तक ईमान नहीं आया, अस्लमना ये कह लो कि हम, नीचे तर्जमा भी हुआ है कि हम मुसलमान हुए हैं। मुसलम इस्लाम और ईमान में फर्क क्या है, क्या इनमें कोई ऐसा फर्क है या फर्क नहीं है? तो ये चीज जान लेनी चाहिए कि लुगवी एतबार से दोनों में फर्क है, डिक्शनरी मीनिंग के एतबार से दोनों में फर्क है। ईमान उसको कहते हैं, ईमान हम उस वक्त कह सकते हैं जब दिल से वो किसी चीज को मान रहा। ये लुगवी एतबार से बात कर रहा हूँ मैं, कि लुगवी एतबार से क्या है कि ईमान वो है जो दिल में किसी पर एतमाद करते हुए उसकी बात को मान लेना, दिल से मान लेना। अगर दिल से नहीं मानेगा, जाहरी तौर पर मान भी लेगा, तो ये हम उसको मुनाफिक कहते हैं, ईमान वाला या मुसलमान नहीं कहते। नंबर दो, लुगवी एतबार से, डिक्शनरी मीनिंग से, इस्लाम किसको कहते हैं? किसी की बात जाहरी एतबार से कबूल कर लेना, इसको इस्लाम कहा जाता है। जाहरी एतबार से आपने किसी की बात को मान लिया तो वो इस्लाम हो गया। यहाँ पर इस आयत करीमा में दोनों लफ्ज लुगवी मीनिंग में इस्तेमाल हुए, डिक्शनरी मीनिंग के एतबार से, लिहाजा इसमें वो नहीं है। इस्तिलाही एतबार से नहीं, इस्तिलाही एतबार से, टर्म के एतबार से ईमान मोमिन और मुसलमान में कोई फर्क नहीं है। फर्क नहीं होने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं है कि अगर दिल से तो इस्लाम लाया है तो हम उसको मोमिन कहेंगे, और अगर दिल से वो इस्लाम नहीं लाया तो हम उसको मुसलमान कहेंगे। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। उसके लिए हम मुनाफिक की टर्म यूज करते हैं, मुसलमान की टर्म इस्तेमाल नहीं करते। इस एतबार से दोनों में फर्क नहीं, लोगों ने, उलमा ने इस एतबार से फर्क किया कि हाँ इब्तिदा के एतबार से फर्क हो सकता है। मसलन एक आदमी इब्तिदा में मुसलमान हुआ, लुगवी एतबार से मुसलमान होना कि सिर्फ उसने जाहिरी तौर पर चीजें शुरू की हैं, लेकिन हम इसको पूरा मुसलमान उस वक्त तक नहीं समझ सकते जब तक दिल से वो मुसलमान नहीं हो जाता। दिल से मुसलमान होना जरूरी है, वरना मुनाफिक की कैटेगरी में जाएगा, ईमान वालों की, मुसलमानों की कैटेगरी में नहीं आएगा। लिहाजा वो कहते हैं कि इस्लाम शुरू जाहिर से होता है लेकिन मुकम्मल नहीं होता जब तक के दिल से उसकी तस्दीक ना मिल जाए। और ईमान वो दिल से शुरू होता है, ऐसा हो सकता है कि पहले किसी ने, बहुत सारे बाप भी वाक्यात पढ़ते सुनते होंगे कि किसी ने इस्लामी तालीमात को देखा, पढ़ा, दिल से उसको यकीन आ गया, उसके बाद उसने इस्लाम कबूल कर लिया। तो ये वो चीज है कि जो दिल से शुरू हुई, तो ईमान की लुगवी इब्तिदा दिल से शुरू होती है लेकिन वो मुकम्मल नहीं होता जब तक कि वो जाहिर तक ना आ जाए। क्या हम एक आदमी जो दिल से तो वो अल्लाह को मान रहा है, इस्लाम को मान रहा है, सारी चीजों को मान रहा है, लेकिन कभी जिंदगी में किसी के सामने उसने उसका इजहार नहीं किया, तो हम उसको मुसलमान गिनेंगे? लेकिन हमें तो पता ही नहीं है, हम जाहिर के मुकल्लफ हैं। हाँ, अल्लाह के नजदीक वो मुसलमान है, आखिरत में उसका मामला अलग है, दुनिया के अंदर हम उसके साथ जो मामला करते हैं वो अलग होगा। इसी तरह कोई आदमी जाहिरी एतबार से मुसलमान है, अंदर उसका ईमान नहीं है, तो ऐसी सूरत में
वो भी अल्लाह के हाँ तो मुसलमान नहीं है। हाँ जाहिरी एतबार से हो सकता है कि हम उसको किसी वक्त मुसलमान शुमार कर लें। ये मामला इन आयात के अंदर बयान किया गया है कि अपने आप को एहसान जतलाना, और ऊपर ये भी कहा अल्लाह ताला ने कि भाई अगर वाकईतन तुम मुसलमान हो गए हो तो ये तो अल्लाह का एहसान है कि उसने मुझे और आपको तौफीक दे दी नेकी की। ये हमें ये बात भी सिखा दी गई कि अगर तुम कोई नेकी कर लेते हो तो उस बात पे एहसान जतलाने की जरूरत नहीं है, बढ़के मारने की जरूरत नहीं है, फख्र और तकब्बुर करने की जरूरत नहीं है कि मैं तो रोजाना रात को तहज्जुद पढ़ता हूँ, मैं तो रोजाना जो है ना हर साल हज करने चला जाता हूँ, मैं हर साल रमजान वहाँ गुजारता हूँ हरमैन में, या ऐसी कोई भी नेकी कोई भी चीज जो आप करते हैं उसको बतौर फखर के बतौर तकब्बुर के बयान करने की जरूरत नहीं है। सारे अच्छे काम करने के बावजूद मेरा और आपका रवैया आजजी वाला होना चाहिए कि हाँ ये मेरे अल्लाह ने मुझे तौफीक दे दी, ये मेरे अल्लाह ने मुझे हिम्मत दे दी और मेरे साथ मेरे मुझे इस तरफ ले आए, ये मेरे अल्लाह का मुझ पर एहसान है, ये होना चाहिए। ना ये कि हम एहसान जतलाते फिर कि भाई देखो मैंने ये काम किया मैं ये नेकी करता हूँ। और क्योंकि बज़ाहिर ये लोग मुसलमान हुए थे, सहाबा की कैटेगरी में आ रहे थे, इस वजह से अल्लाह ताला ने मैंने अर्ज किया था कि जहाँ कहीं भी सहाबा के हवाले से शक भी होती है किसी चीज़ के बारे में अल्लाह ताला वहाँ सहाबा की तारीफ करते हैं। तो यहाँ पर उन लोगों का जिक्र बयान किया और उससे अगली आयत में नमल मोमिनून अल्लदीना आमनु बिल्लाहि व रसूलिही से जो सहाबा हैं उनकी तारीफ भी कर दी कि मोमिन ये हैं। कुरान करीम ने मुख्तलिफ जगहों पर कहा कि ईमान लाना तो इन जैसा लेकर आओ जो बाकी सहाबा हैं उनके हवाले से। तो यहाँ पर भी ये भी बाद में यकीनन मुसलमान हो गए और दिल से ईमान इन्होंने भी कबूल कर लिया। यहाँ पर अल्लाह ताला ने कहा कि ईमान वाले तो वो हैं जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाए, सुम्मा लम यरताब, फिर वो सिद्दीक बन गए, कभी शक ही नहीं हुआ कि मैं कुछ गलत कर रहा हूँ या शायद नौजबिल्ला है कि नहीं, ये पता नहीं ये अल्लाह के रसूल हैं कि नहीं, ऐसा कोई शक जहन में कभी आया ही नहीं है, आने ही नहीं दिया, यकीन इतना पुख्ता है। जाहदु बे अमवालिहिम व अनफुसिहिम, दूसरी सिफत उनकी यहाँ पर जिहाद की बयान फरमा दी कि वो अपने मालों और जानों से अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते। उलाइका हुम सादिकुन, यही लोग यही ये ताकीद के लिए उलाइका हुम, ये दोनों ताकीद का माना पैदा करते हैं, यही लोग हैं जो सच्चे हैं। अल्लाह को बतलाने की जरूरत नहीं है, अल्लाह तो सारी चीजों को जानता है। तो यूं इन आयात में अल्लाह ताला ने हमें ये हिदायत दी है, अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता